यह जलपरी इस नदी में हजारों सालों से रहती थी। एक दिन नदी पर भालू आ जाता है और नदी का सारा पानी पी जाता है। नदी का पानी खत्म हो जाने की वजह से जलपरी तड़प रही होती है। तभी वहाँ से गुजरता हुआ यह शेर जलपरी को देख लेता है। जलपरी शेर को सारा मसला बताती है। फिर शेर जलपरी को उठाता है और अपने जंगल ले जाता है। जलपरी शेर को कहती है, तुम उस भालू से मेरा बदला लो, मैं अपने घर वापस जाना चाहती हूँ। शेर उस भालू से लड़ाई करता है और एक ही वार में उसे मार देता है। शेर जोर से दहाड़ने लगता है। फिर तेज बारिश आती है और नदी पानी से दोबारा भर जाती है। शेर इस जलपरी को दोबारा नदी में भेज देता है और फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।